दोस्तों, विलेज ट्रैक्टर व्लॉग यूट्यूब चैनल में खुशामदीद। एक नई वीडियो के साथ दोबारा हाजिर हुए हैं। उम्मीद है आप लोग मेरी वीडियो ज़रूर देखते होंगे। तो मेरी वीडियो जो है मुकम्मल एंड तक देखते रहें ताकि आप लोगों को पता चले। हम आप लोगों के लिए अच्छी से अच्छी वीडियो बनाने की कोशिश करते हैं ताकि जो हमारा व्यूवर है वो हमारी वीडियो देख के खुश हो। ये ट्रकों की वीडियो है, बड़ी मज़ेदार वीडियो, इंटरेस्टिंग वीडियो। यहाँ पे ट्रक लोड हो रहे हैं। ये देखिए ऊपर से ये मुकम्मल जो है लोड हो चुका है, अभी ये निकलना है। अभी एक्सीवेटर वाला जो है वो हॉर्न बजाएगा तो इसको समझ लग जाएगी कि ये निकालना है इसकी गाड़ी। चले जी, अब ये फिल हो गया है, अब ये निकल रहा है। ये देखिए ये गाड़ी जा रही है, बहुत ही खूबसूरत गाड़ी है। अल्लाह ताला इनको नसीब करे माशाल्लाह। तो दोस्तों, उम्मीद है आप लोगों को मेरी ये वीडियो पसंद आएगी। अगर पसंद आई है तो मेरे चैनल को लाइक, सब्सक्राइब और शेयर करें और बेल आइकन को लाजमी प्रेस करें ताकि हर आने वाली नई वीडियो की नोटिफिकेशन आप लोगों तक जल्द अज जल्द पहुँच सके।